ये है लेक नेट्रोन। इस झील में कोई भी इसके पानी के कांटेक्ट में आता है तो उसका शरीर पत्थर का बन जाता है। इसी वजह से इसे दुनिया की सबसे भयानक जगह माना जाता है। यहाँ आपको काफी सारे बर्ड्स पत्थर का बना हुआ मिलेगा जो कभी जिंदा हुआ करता था, लेकिन इस झील ने इसे पत्थर का बना दिया। नेक्स्ट ये है माउंट वॉसन। ये पहाड़ी इतनी ऊंची है कि नीचे बैठा हाथी भी दिखाई नहीं देगा। इसमें एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी जाने के लिए ऐसी छोटी छोटी सीढ़ियाँ बनी है जो सच में बहुत खतरनाक है। नेक्स्ट ये है दरवाजा गैस क्रिएटर। तुर्कमेनिस्तान में मौजूद इस जगह को नर्क का दरवाजा बोला जाता है क्योंकि जमीन में बने इस गड्ढे से हमेशा आग निकलती रहती है और ये पिछले 50 सालों से